صنعكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لكما ما بري عنهما من سواديهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سواتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما لم أنهكما عن تلكما الشجرة وقل لهما إن الشيطان لكم عدو مبين قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن ارحمنا لنكن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون انسانوں ہم نے تمہاری پیدائش کی ابتدا کی ہے پھر تمہاری نے صورت گری کی ہے اس کے بعد ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہیں وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا خدا نے پوچھا تجھے کس چیز نے روکا سجدہ کرنے سے جبکہ میں نے حکم دیا تھا تو اس نے کہا میں اس سے بہتر تو نے مجھ کو آگ سے اور اس کو مٹی سے پیدا کیا ہے اللہ نے کہا تو یہاں سے اتر جا تیرے لیے یہ زیبا نہ تھا کہ تو یہاں تکبر کرتا بس تو نکل یہاں سے کہ تو خود اپنی رسوائی چاہتا ہے اس نے کہا اے میرے رب مجھے تو دل تک کے لیے مہلت دے جبکہ یہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے خدا نے کہا تجھے مہلت دی جاتی ہے تو اس نے کہا اس بات کی قسم کہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے میں تیری سیدھی راہ پر ان کے لیے بیٹھوں گا اور اس کے بعد میں ان کے دائیں سے بھی آؤں گا اور ان کے بائیں سے بھی اور ان کے آگے سے بھی اور ان کے پیچھے سے بھی اور تو ان کی اکثریت کو شکر گزار نہ پائے گا خدا نے کہا تو یہاں سے نکل جا دھتکارا ہوا ٹھکرایا ہوا اور جتنے بھی تیرے اتباع کرنے والے ہوں گے میں جہنم کو تجھ سے اور ان سے بھروں گا اور اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہتے رہو یہاں سے جو چاہو کھاؤ مگر اس درخت کے پاس نہ جاؤ ورنہ تم نقصان اٹھانے والوں میں ہو جاؤ پھر شیطان نے ان دونوں کے دل میں وسوسہ ڈال دیا تاکہ کھول دے وہ ان کے اس چیز کو ان شرمگاہوں کو جو ایک دوسرے سے چھپائی گئی تھی اور کہنے لگا کہ تمہارے رب نے تو اس لیے منع کیا ہے اس درخت سے کہ کہیں تم فرشتے نہ ہو جاؤ یا کہیں تمہاری زندگی ہمیشہ کی نہ ہو جائے اور وہ قسمیں کھا گیا قسمیں کھائے گیا اس بات پر کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں اس طرح دھوکہ دے کر وہ ان کو اپنے گھر پر لے آیا اور جب انہوں نے اس درخت سے چکھ لیا تو ان کے ستر ایک دوسرے پر آشکارا ہو گئے اور وہ جنت کے پتے اپنے اوپر لپیٹنے لگے ان کے رب نے ان کو آواز دی کیا میں نے تم دونوں کو اس درخت سے روکا نہیں تھا اور کیا میں نے کہا نہیں تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے وہ دونوں پکار اٹھے اے ہمارے پروردگار یقیناً ہم نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے اور اگر تو نے ہمارے بخشش نہ کی اور اگر تو نے ہم پر مہربانی نہ کی تو یقیناً ہم تو تباہ ہو جائیں گے اللہ نے کہا اب تم زمین پر اتر آؤ ایک دوسرے کے دشمن بن کر کچھ دن تمہیں زمین میں ٹھہرنا ہے کچھ دن وہاں تمہیں فائدہ اٹھانا ہے اور اس نے کہا یہیں تم کو جینا اور مرنا ہے اور یہیں سے میں تم کو دوبارہ اٹھایا جانا ہے آدم علیہ السلام کی کہانی انسان کی دنیا میں آنے کا یہ قصہ پورا اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے
आज एक दस किनारे के बाद ये दर्द हो रहा है और इस वक्त पहली बार हो रहा है। रमजान में तो टाइम बदल गया था, कई लोग आपसे आए नहीं होंगे, तो ये आधे रुकू का मैं दर्द दे चुका हूँ और उसमें जो शुरू की बात है वो पूरी की थी। और इशारतन ये है कि अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया, इंसान को दुनिया में क्यों भेजा है, क्या मकसद है दुनिया में भेजने का आपका, किस तरह शिकार करता है शैतान इंसान का, कैसे कैसे गुनाह पर उठाता है, किस चीज़ में है आपकी कामयाबी हकीकत पर, ये सब का बयान है सूरत के अंदर, इस रुकू के अंदर। तो ये बात यहाँ तक हो गई थी पिछले दर्स में कि शैतान मोहलत मांग रहा है अल्लाह ताला से, गुमराह करने की इंसानों को मोहलत मांग रहा है। मैं इंसानों को गुमराह करना चाहता हूँ, इंसान ने मुझे जन्नत से निकाला है, इंसान ने मुझे अल्लाह यानी इस मकाम बुलंद से गिराया है जो मुझे हासिल था, मैं इंसान को जन्नत से निकाल दूँ और मैं साबित कर दूंगा कि इंसान वर्कर नहीं है बल्कि इंसान मेरी ही तरह से भटक सकता है, गुमराह हो सकता है, वो इस काबिल नहीं था कि उसको दुनिया के खिलाफत अदा की जाए। इस बात को साबित करने के लिए अल्लाह ताला ने कह दिया कि तू दोज़ख में जाएगा, तू छुटकारा हुआ है, अब उसके पास कोई उम्मीद नहीं रही, खुदा की रहमत को अभी तरफ मुतवज्जे कर लेगा तो आतिश इंतकाम से झुलस रहा है वो। अब उसकी सारी तवज्जोहात का मरकज ये है कि वो ये साबित कर दे कि इंसान एक जलील मखलूक है और इंसान खुदा का सरकश नाफरमान है और इंसान को गुनाह की दिल फरेबी से बचाया जा सकता है, ये बात साबित करके वो अल्लाह के सामने दिखाना चाहता है। ये उसकी खुदी का आपकी अना का सवाल है, उसकी एगो का सवाल शैतान, तो इसलिए अपनी पूरी सलाहियतें उसने लगा दी और हर एक को गुमराह करने के जो मुनासिब तरीके हो सकते हैं वह शैतान इख्तियार कर रहा है। गुनाह में चमक दमक खुदा ने पैदा कर दी है, शैतान को ये सलाहियतें दी हैं कि वो जिस तरह चाहे गुमराह कर सकता है। दुनिया में ये मार्ग खैर और शर बरपा है, ये दुनिया शैतान और इंसान की रज़मगाह है, यहाँ आपका और शैतान का मुकाबला है, दोनों अपने अपने टाइटल को बचाने के लिए लड़ रहे हैं। इंसान को अल्लाह ने आदम को अल्लाह ताला ने खलीफा बनाया है, इंसान ज़मीन का खलीफा बनाया गया है, इंसान को अपने इस टाइटल का दिफा करना है, शैतान को ये साबित करना है कि इंसान इसका मुस्तहिक नहीं था। पूरी ताकत और इस तरह की दुश्मनी के माहौल में खुदा ताला ने दोनों को ज़मीन पर उतारा है, इंसान ने महरूम किया है शैतान को उसके बुलंद मकाम से, तो शैतान ने महरूम किया है इंसान को जन्नत से, निकाल कर ज़मीन पर फेंकवाया है। तो इस तरह से दोनों एक दूसरे के शदीद दुश्मन हैं और शदीद दुश्मनी के माहौल में जो बरपा होती है कश्मकश ज़ाहिर है कि पूरे ज़ोर से होती है, ये अल्लाह के मंसूबे के ऐन मुताबिक है। अल्लाह ताला की जो सिफात है वो ज़ाहिर होना थी, ज़ाहिर है कि अल्लाह के मुकाबले में जो कोई जीत सकता नहीं था तो शैतान कभी अल्लाह से जीत सकता नहीं था, तो अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है, अब ये इंसान से उसका मुकाबला है। बेवकूफ़ शैतान ये समझ रहा है कि अल्लाह से मेरा मुकाबला है। आला फबीमा अग़वैतनी, अरे मेरे रब इस बात की कसम कि तूने मुझे गुमराह किया है। तो शैतान की बेवकूफ़ी देखे, वो अपना मुकाबला अल्लाह से समझ रहा है कि तूने मुझे गुमराह किया है इसलिए मैं तुझे चैलेंज दे रहा हूँ। मैं शैतान का मुकाबला अल्लाह से नहीं, इंसान से, इंसान से उसका मुकाबला है, अल्लाह से नहीं है। अल्लाह से मुकाबले की बात होती तो इंसान को पैदा करने की ज़रूरत ही नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ज़ाहिर कोई जीत सकता नहीं है और ये मार्ग खैर व शर बरपा होना था, इसलिए खुदा ने इंसान को पैदा किया है ताकि उसका नाइब बनकर और उसकी तरफ से ये फाइट वो करे। और इस तरह से अब दो यहाँ पर शर और खैर के मार्ग का बरपा है, शर का मोर्चा शैतान के हवाले है और अपने टाइटल बचाने का मार्ग इंसान के हवाले है। ये दुनिया में रज़मगाह है, एक लड़ाई का मैदान है, एक फ्रीस्टाइल हो गई है, ये है असल चीज, असल मकाम जो अल्लाह ने बताया और आपको आगाह कर दिया कि आपका जो दुश्मन है जिसने आपको ये कसम खाई है बर्बाद करने की, उसको खुदा ने बेहद सलाहियतें दी हैं और वो हर मुमकिन कोशिश आपको बर्बाद करने की करेगा, आपकी निगाहों को खीरा करने की, आपके सामने वो आग के अंगारे डालकर याकूत बताएगा, आपको जो है खूबसूरतियों के जरिए शिकार करेगा, गुनाह में बेहद चिपक अल्लाह ताला ने पैदा की है। ये सारा का सारा अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है, एक तमसील है, अगर आप जहन में इसको ताज़ा कर लें तो दुनिया में जो कुछ भी है सब चीज़ आपको इसी रूप से समझ में आ जाएगी, आपका मकाम और आपको क्या पॉलिसी अपनानी चाहिए। कौला फबीमा अग़वैतनी, शैतान ने कहा इस बात की कसम कि तूने मुझे गुमराह किया है, ला अक़ूदन्न लहुम सिरातल मुस्तक़ीम, जो तेरी सीधी राह मैं उस पर बैठ जाऊँगा, जैसे डाकू बैठ जाते हैं रास्ता रोक कर, सीधी राह पर चलने नहीं देते मुसाफिरों को,
उस तक जो पहुंचने वाली राह है खुदा, मैं उस पर बैठ जाऊंगा, टाके मारूंगा, मैं लोगों को तेरी राह पर चले नहीं दूंगा। ला खुदन लहुम सिरातकल मुस्तकीम, जो राह तुझ तक जाती है। इसलिए कि आदमी जब तक उस राह पर रहता है तब तक चाहे हल्के हल्के चले मगर खुदा तक पहुंच जाता है, और जब उस राह से भटक जाता है तो फिर जलालत की वादियों में जा गिरता है। इंसान की बर्बादी का वाहिद रास्ता यह है कि उसको इस राह से हटा दिया जाए। राह मुस्तकीम पर आदमी जब तक है, सिरात मुस्तकीम पर, तो चाहे तेज नहीं दौड़ रहा है, हल्के हल्के चल रहा है, ठोकरे खा के चल रहा है, गिर गिर के चल रहा है, गुनाहगारी के साथ जी रहा है दुनिया में, लेकिन बिलाखिर खुदा की मर्जी पा लेता है। लेकिन जब उस राह से भटक कर दूसरी राह पर चला जाता है तो फिर वो जलालत और गुमराही बर्बादी के रास्ते पर चला जाता है। शैतान इस बात को जानता है कि खाली गुनाह से काम नहीं चलेगा, क्योंकि जब तक आदमी सिरात मुस्तकीम पर है खुदा तक पहुंच जाएगा, उसको उस राह से हटाना पड़ेगा। तो मैं उस राह पर बैठ जाऊंगा, तौहीद की वो राह अल्लाह तक जो पहुंचाती है उस पर मैं बैठ जाऊंगा, जैसे डाकू बैठ जाते हैं डाका मारने के लिए। ला खौदा लहुम सिरातकल मुस्तकीम सुम्मल आतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम, और फिर मैं हर तरफ से इनके ऊपर हमला करूंगा, आगे से भी और पीछे से भी, दाएं से और बाएं से भी, इनके आर्ट में, इनके कल्चर में, इनकी मईशतों में, इनके ज़राए माश में, कमाने के ढंग में, कारोबार में, रसूम में, रिवाज में, हर चीज में मैं घुस जाऊंगा इतने खामोश तरीके से कि मुझे चेक भी नहीं कर पाए। हर तरफ से हमलावर करो, नफ्सियात में, जज्बात में, अमाल में, किरदार में, हर तरफ से इनके अफकार बिगाड़ूंगा, इनके अमाल बिगाड़ूंगा, इनकी तहजीब, इनका कल्चर, इनका आर्ट, सब चीज बिगाड़ूंगा, हर चीज में घुस जाऊंगा। कमाएंगे उस तरीके से जैसा मैं कहूंगा, रसूम रिवाज अपनाएंगे वो जो मैं कहूंगा, तहजीब तमतन अपनाएंगे वो जो मैं कहूंगा, तालीम पसंद करेंगे वो जिसे मैं कहूंगा, हर चीज में, सियासत में और मईशत में, जिसको कुरान करीम की एक और आयत में इशारा फरमाया, अल्लाह ताला ने खुला चैलेंज दिया है शैतान को कि तू सारे तरीके अपना सकता है इंसान को गुमराह करने के लिए। तुझे कोई अधिकार तो नहीं है, हक तो तुझे कुछ नहीं है, लेकिन छूट तुझको है, यानी तू गुमराह करने के लिए हर तरीका अपना सकता है, हर लालच दे सकता है, परचा सकता है। ये हक यानी तुझे ये वो नहीं दी गई ये ताकत के तू खींच ले किसी को गुमराही की तरफ, हाँ बहकाने के लिए तू तरह तरह के शो कर सकता है, ड्रामे कर सकता है, जो चाहे कर सकता है, उसकी तुझे छूट दी जाती है। तो अल्लाह ताला ने बताया कि हाँ मुस्तफिज मनिस्तदात अमीन बिसौतिक व अजलि बलहिम बिखैलिक व रजलिक व शारिकुम फिल अमवाल वल औलाद व इदहुम, ये ला सकता है, जा तू गुमराह कर सकता है इंसान को जो चाहे कर सकता है। वस्तफ़िज़ मन इस्तदात अमीन बिसौतिक, तू उनको फुसला सकता है अपनी आवाज के जरिए, बिसौतिक तू कितना भी प्रोपेगेंडा कर सकता है, तुझे पोस्टर छापने की, आवाज फैलाने की, नगमे सुनाने की, तराने गाने की पूरी इजाजत है, गुनाह को दिलकश बनाने के लिए बिसौतिक अपनी आवाज से तू गुमराह कर सकता है। वह अजलिब अलैहिम बिखैलिक व रजलिक, तू उन पर अपने घोड़े ऊंट फौजें चढ़ा करके ला सकता है, यानी तू सियासी इख्तदार के रास्ते से भी उन्हें गुमराह कर सकता है। वह शारिकुम फिल अम्वाल वल औलाद, और तू उनके माल और उनकी औलाद में भी शरीक हो सकता है, यानी उनकी मईशत पर भी कब्जा कर सकता है और उनकी औलादों को भी जिस राह पर तू चाहे डाल सकता है। वईद हूं, और तू उनसे झूठे वादे भी कर सकता है, झूठी ख्वाहिशात और झूठी तमन्नाओं में उलझा कर उन्हें, उनके सामने कैरियर का और मुस्तकबिल की खुशहाली का ख्वाब दिखाकर कि हमारी कामयाबी इसी राह में है, तू हर तरीके अपना सकता है। तो ये चार तरीके अल्लाह ताला बता रहा है जो शैतान इख्तियार करेगा, यानी सियासत का रास्ता, इख्तियार पर कब्जा करके आपको गुमराह करेगा, मईशत का रास्ता यानी आपके ज़राए माश को वो फासिद कर देगा, औलाद के अजहान को आपसे बिगाड़ देगा, प्रोपेगेंडे के जरिए, नए नए नजरियात और अफकार के जरिए आपके जहनों को मसमूम करेगा, और झूठी ख्वाहिशात और झूठी तमन्नाओं के जरिए इंसान को खर्चा के ले जाएगा। ये सारी चीजें हैं, ये सारे रास्ते हैं जहाँ से शैतान आपके ऊपर डाका मारेगा, मिन बैनिहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम, दाएं से, बाएं से, आगे से, पीछे से, हर तरफ से, वो कोई मौका हाथ से जाने नहीं देगा, क्योंकि उसको सिर्फ एक चांस मिला है गुमराह करने, और इसी पर सब कुछ डिपेंड है, ये उसके जीने और मरने का सवाल है, इस पर वो अपनी सारी सलाहियतें खर्च कर दे, इसकी खातिर वो तबाह बर्बाद हुआ है, आतिश इंतकाम से सुलग रहा है वो, और उस सब के बदले जो उसे दोज़ख में जलना है, और इस सब के बदले जो वराने दरगाह हुआ है, उसको सिर्फ एक चीज दी गई है कि वो इंसान को गुमराह कर सकता है, तो जाहिर है कि इसके लिए वो अपनी बेहतरीन सलाहियतें आखिरी दम तक ही लगा देगा। उसके मुकाबले में आप कमजोर हैं, ख्वाहिशात आपको दी गई हैं, आपके साथ नफ्स लगा हुआ है, आप जो है दिल फरेबी से मुतासिर हो जाते हैं चमक दमक से, तो आप एक बड़ी नाजुक पोजिशन में हैं, और महज आपको समझाने के लिए कुरान करीम में खुदा के रसूल आए हैं, ताकि आप ये ना कह सके कि अल्लाह तुरंत हमें शैतान के रहम करम पर छोड़ दिया,
और हमें तो कुछ हिफाजत इंतजामी नहीं किया गया बताने का, हम बेचारे क्या करते। तो इसके लिए अल्लाह ने इंतजाम किया है, तो उसको वो चैलेंज दे रहा है अल्लाह ताला को। आगे पीछे हर तरफ से मैं आऊंगा, घेर लूंगा मैं इंसान को, चारों तरफ से घेर लूंगा, किसी को तखवे की राह से मार दूंगा, किसी को दीन से ही दीन का शिकार कराऊंगा, किसी से ऐसा करूंगा पता ही नहीं चलेगा बेचारा जो मैं तखवा में ऐसा जोश जोश में आएगा कि अपने ही दाव में खुद ही चित गिर जाएगा, ऐसा करूंगा, सब कुछ करूंगा। बोला तजी तो अक्सर हम शाकिरीन, और तू उनकी अक्सरियत को शुक्रगुजार नहीं पाएगा। ये अल्लाह को चैलेंज दे रहा है। वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, इंसानों की अक्सरियत गुमराह रहेगी, ये मैं चैलेंज देता हूं शैतान ने कहा। यानी शैतान भी यही कह रहा है कि अक्सरियत मेरी राह पर चलेगी, और जमहूरियत भी यही कह रही है कि अक्सरियत जो कहती है वही हक होता है। कुरान तो ये कह रहा है कि लोगों की कलील तादाद हक पर चलेगी और वाकई अक्सरियत शैतान की शिकार हो जाएगी। यानी जो अक्सरियत का रास्ता होता है वो नाहक का रास्ता होता है, शैतान का रास्ता होता है, और जमहूरियत कहती है जो अक्सरियत का रास्ता होता है वो हक का रास्ता होता है। तो जाहिर है कि वही वजह वाले ही मिखाइल की वजह सियासत की राह से भी शैतान शिकार करेगा। वला तजीद अक्सरहुम शाकिरीन قال اخرج منها مسؤوما مدحورا, निकल जा यहां से धुतकारा हुआ फिटकारा हुआ। शैतान बड़े तंतने से चैलेंज दे रहा है अल्लाह का, वार्निंग छिजोरा अंदाज जैसे होता है किसी का, ऐसे कोई बड़ा आदमी किसी छोटे आदमी को कोई पनिशमेंट दे कोई चीज दे तो वो ऑल फॉल भगने लगता है जो उसके मुंह में आता है। लेकिन बड़े आदमी अपनी बुर्दबारी बनाए रखते हैं, लहजे के अंदर वकार बनाए रखते हैं। शैतान ने औलफौल के अंदाज में खुदा को चैलेंज दिया है, लेकिन अल्लाह ताला पूरी पूरी अपनी शान अजमत के साथ और जलाल जमरूद के साथ जवाब दे रहा है। जो खुदा की शान की सजावार है, तू जो चाहे भाग सकता है, जो चाहे चैलेंज दे सकता है, लेकिन यहां से तू छुटकारा हुआ निकल जा, क्योंकि ये बारगाह यहां पर तकब्बुर किसी को जेबा नहीं है। तूने यहां इज्जत का ढोंग बचाया है, जिल्लत ही दे ली मुनासिब। यहां से निकल जा, और रह गई तेरे चैलेंजों की बात, तो जितने भी तेरे ताबे होंगे तेरे पीछे पीछे चलेंगे, तुझ समीर सबको मैं जहन्नम में छोड़ूंगा। अल्लाह ताला कुछ नहीं करा, नहीं तू ऐसा नहीं कर सकेगा, तू झूठ बोल रहा है, देख लूंगा तुझको कुछ नहीं। हाँ हाँ तू यकीनन कामयाब रहेगा, लेकिन मैं तुझे भी और तेरे सारे लोगों को उठाकर जहन्नम में लाम लान जहन्नम में मजमईन वया आदम उसकुन अंत वज़ौजुकल जन्ना। फिर अल्लाह ताला ने जो रूह खिताब इंसान आदम की तरफ किया शैतान को मुखातब करके, और कहा कि आदम तुम और तुम्हारी बीवी यहां जन्नत में रहते रहो, जन्नत में रहते रहो, तुम भी और तुम्हारी बीवी भी। फकुला मिन हैसु शिअतुमा वला तक़रबा हाज़िहि शजरा, जहां से चाहो खाओ, कोई रोक टोक नहीं है तुम्हारे लिए जन्नत में, लेकिन सिर्फ इस दरख्त के पास वला तक़रबा हाज़िहि शजरा। इस बात की तमसील थी कि आने वाली दुनिया में इंसान को जब भेजा जाएगा जमीन पर, तो ये बात नहीं है कि अल्लाह ताला आपकी ख्वाहिशात को रोक टोक लगाएगा, या आपकी फितरत को कुचलेगा, या आपके लिए चीजों के हलाल हलाल हर चीज को हराम कर देगा। एक चीज को खुदा हराम नहीं करेगा, आपके लिए हर चीज जायज रहेगी, आपकी किसी फितरत पर रोक टोक नहीं लगाई जाएगी। आप अच्छा मकान बनाना चाहते हैं, अच्छे कपड़े पहनना चाहते हैं, आप चाहते हैं आपके घर का लिविंग अच्छी हो, बच्चे खुश खुर्रम हो, तालीम पाएं, एक चीज पर रोक नहीं लगाएगा अल्लाह ताला। आप अच्छा खाना चाहते हैं खाइए, लजीज खानों पर रोक नहीं लगेगी, अच्छे लिबास पर रोक नहीं लगेगी। फकुला में हैसु शितुमा, जो चाहेगा जन्नत में जहां से छाओ खाओ कोई रोक नहीं है। वला तक़रबा हाज़िहि शजरा, बस इस दरख्त के पास मत जाना। यानी इस पूरी दुनिया में खुदा की ममनुआत बहस बहुत थोड़ी सी है, बहुत थोड़ी सी है, बाकी सब कुछ तो मुबाह और हलाली हलाल है। खुदा ने सब कुछ इस कायनात में हलाल रखा है, हराम तो चंद चीजों को किया है, लेकिन ये शैतान की कारीगरी है कि वो इंसान को ये समझाता है कि नहीं तेरी कामयाबी तो बस इसी हराम चीज में है, बाकी किसी चीज में नहीं, बस वही जो मना है बस यही है जो तेरी कामयाबी का राज, जो सारी कायनात खुली पड़ी है तेरे लिए हलाल ही हलाल, ये नहीं है, बस जिस चीज से मना किया है इसी में तेरी कामयाबी है। तो शैतान उसी दरख्त के पीछे पड़ जाता है। वला तक़रबाहु शजरा, खुदा तो कह रहा है तुम्हारे लिए भरी भरी हुई जन्नत में कोई चीज मना नहीं है, बस एक दरख्त से मैं तुमको रोक रहा हूं तुम्हारे इस आजमाइश के लिए कि तुम शैतान का मुकाबला कर सकते हो कि नहीं। तुम मैंने इख्तियार दिया है, तुम गुनाह के रास्ते में भी चल सकते हो और तुम नेकी के रास्ते में भी चल सकते हो, तो तुम इस आजमा लो अपने आप को इस आजमाइश के लिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है वो दरख्त का है, दरख्त की कोई अहमियत नहीं। अहमियत इस बात की है कि इस भरी पूरी जन्नत में किसी चीज से नहीं रोका गया है, सिर्फ उसी के पास जाने से रोका गया है इंसान की इस आजमाइश के लिए, कि इंसान में इतनी कुव्वत इरादी पैदा हो जाए कि वो शैतान को समझ ले,
शैतान की चालों को समझ ले, जिससे उसे आपका दुनिया के अंदर जाकर पेश आना है। तो ये तमसील थी आने वाली दुनिया की। आने वाली दुनिया में भी फकुला में है शिशुत्मा, तुम जहां से चाहो खाओ, खुदा कोई रोक टोक नहीं कर रहा है, तुम्हारी फितरत के ऊपर कोई कबंद नहीं लगा रहा है, कोई रुकावट नहीं लगा रहा है। सिर्फ एक ये दरख्त है, यहां पर तुम रुकना सीखो, ठहरना सीखो, ये है इसकी ट्रेनिंग, इसके रमजान में आपको कराई जाती है। हर चीज खाइए, हर चीज खाने की आपकी इजाजत है, बस इसकी ट्रेनिंग कराई जाती है कि खुदा के हुक्म से रुक जाना सीख जाइए, थोड़ी देर के लिए रुक जाना सीख जाइए, ताकि पूरी जिंदगी में आप इस ट्रेनिंग को इस्तेमाल कर सकें। वही ट्रेनिंग इब्राहिम को कराई जा रही और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कराई जा रही। ला तक़रब हाज़िहिश शजरा, इस दरख्त के पास मत जाना, फतकूना मिन अज़्ज़ालिमीन, वरना तुम नुकसान उठाने वालों में से हो जाओगे, तुम्हें नुकसान हो जाएगा। खुदा जो है काशन दे रहा है, पहले से वार्निंग दे रहा है, इसके पास मत जाना, इसके पास जाने से तुम शिकस्त खा जाओगे, पहले राउंड में शैतान से हार जाओगे। फवसवस, शैतान ने वसवसा डाल ही दिया, गलत ख्याल डाल ही दिया, लहुमा उन दोनों के दिल में गलत ख्याल डाल दिया। कैसे डाल दिया? फवसवस, शैतान ने गलत ख्याल डाल दिया, वो ये बताया कि बस यही दरख्त तो है तुम्हारी कामयाबी का राज, जिस चीज से मना किया गया है सारी कामयाबियां उसी में छुपी हुई है। जैसे आज का आदमी भी यही समझता है कि खुदा ने जिन चीजों से रोक दिया है बस वही है कामयाबी, उसी में है इंसान की कामयाबी। जब तक शराब का जाम ना हो दस्तरखान के ऊपर, रहने का क्या अंदाज हो, नहीं हुआ। जब तक थोड़ा सा फौज घर में न बिखरे और बीवी थोड़ी सी प्रास्टिट्यूट ना हो जाए, दवाइफ ना हो जाए, जिंदगी का मैयार नहीं बना करता है। आज का इंसान भी यही समझ रहा है, जिन चीजों से खुदा ने रोका है उन पर उसने मैयार को डिपेंड किया है। खुदा ने किसी चीज से भी नहीं रोका, छाटते रहिए, कौन मना कर रहा है, लेकिन जिस चीजों से खुदा ने रोका है आदमी समझ रहा है कि उसके बगैर बात बनती नहीं है। घर में जब तक थोड़ी बेहनगी ना हो, थोड़ा सा रक्स हो, सुरूद ना हो, तब तक जो है आदमी जदीद दौर का फर्द नहीं बन सकता। यही तो कैरियर की पहचान और यही तो मेयार जिंदगी की पहचान है, चीज यही आदमी समझ रहा है। जो चीज ममनू है उसी पर डिपेंड किया है आदमी ने अपने अपने आप को, कि यही बस इसी को हासिल करने से कामयाबी मिलती है। तो उसी को शैतान ने वसवसा डाला, फवसवसा, तो कैसे डाला? अजीब अजीब कहानियां मिलती हैं हमें तो पुरानी तस्वीरों में, सांप सांप के मुंह में हवा बन के घुस गया, फिर मोर उस सांप को उठा करके ले गया, फरिश्ते हाय हाय करते रह गए लेकिन मोर अंदर घुस गया, शैतान के आने पर रुकावट लगी हुई थी लेकिन ऐसे हवा बन के घुस गया, अल्लाह मियां को भी पता नहीं चला, शैतान अंदर पहुंच के बहकाने में कामयाब हो गया और आदम अलैहिस्सलाम को बहका दिया। इन अल्लाह तआला ने चुके उसका प्रोहिबिट कर दिया था अंदर घुसना, तो शैतान ने यह तरकीब इस्तेमाल की कि सांप के मुंह में घुसा, उसकी सजा में अब सांप से कह दिया गया कि तू जिंदगी भर जो है सर के बल रिंग के चलेगा, और मोर जो है सांप को ले गया। क्या शानदार इंतजाम किया अल्लाह ताला के, हिफाजत इंतजाम सारे के सारे फेल हो गए, एक सांप और एक मोर ने मिलकर सबको नाकाम कर दिया। ये कदीम, अरे भाई यहां दुनिया में कैसे रابطہ कायम किया शैतान ने अंदर घुसे बगैर, यही तो है मसला। उसके लिए पूरी कहानी बनाने की क्या जरूरत है? दुनिया में हम देखते नहीं है क्या, एक आदमी दिल्ली में बैठे बैठे टीवी के जरिए हमको यहाँ गुमराह कर रहा है? कर रहा नहीं कर रहा है, यहाँ गया क्या? वो क्या दिया उन्होंने कि मस्जिद बनी गई, आज तक तो बनी नहीं, हमारे पास तो कभी आने तो कहा नहीं, लेकिन यहाँ वसवसा हमें डाल दिया। लोग वायरलेस से वसवसा डाल लेते हैं, लोग जो है बगैर तार के कॉन्टेक्ट कर लेते हैं। शैतान को तो खुदा ने बड़ी सलाहियतें दी हैं, बाहर रहकर वो कॉन्टेक्ट नहीं कर सकता, कर सकता क्या? जरूरी है कि वो अपने जिस्म समेत जन्नत में दाखिल हो और सांप और मोर का सहारा ले? ये पूरी कहानी बनाने की जरूरत क्या? कोई भी अल्लाह ताला यानी वो उन्होंने उसने आदम अलैहिस्सलाम से रब्ता कायम किया, हम सबको गुमराह करता नहीं करता है शैतान? कब हमसे मुलाकात के लिए आता है, कब टाइम मांगता है? हमारे ख्यालों में एक ऐसा टेलीपैथिक रब्ता उसने बना रखा है, वो हमारे ख्यालों में घुस जाता है, हमारे खून में दौड़ जाता है, हमारी सोच में घुल जाता है। ये जब है तो ऐसे ही आदम अलैहिस्सलाम के साथ भी हुआ, ऐसे ही हुआ, ख्याल उसने पहुंचा दिया, टेलीपैथिक ख्याल पहुंच जाता है, कहीं से कहीं पहुंच जाता है, पहुंचा देते हैं लोग, ऐसे उसने पहुंचा दिया। खुद कैसे चला जाएगा जब उसके जब उसको लाह निकाल दिया धुतकार, तो कैसे घुस जाएगा, खुद कैसे घुस जाएगा? वो धुतकार के निकाल दिया गया लेकिन उसने अपना ख्याल आदम अलैहिस्सलाम तक पहुंचा दिया। यही है बस वसवसा दिल में डाल दिया, लहुमा दोनों के दिल में, यानी आदम और हव्वा, लहू नहीं, खाली आदम के दिल में नहीं डाला, दोनों के दिल। ये ईसाई लोग कहते हैं औरत ने गुमराह किया, औरत के दिल में डाला, औरत को जाके बहकाया, और हवा जो है गेहूं के लालच में चली गई। यही तो ईसाइयों की पूरी कहानी, गेहूं की लालच में आदम अलैहिस्सलाम के पास चली गई, आदम अलैहिस्सलाम को बहका लिया, तब से जो है हवा जमीन पर उतर आई और उसी की वजह से जो है औरत को जो है विलादत की तकलीफ होती है उसी की सजा में, और उसी वजह से वो हर महीने जो है तकलीफ उठाती है। ये ईसाइयों का मतलब है,
औरत है जो आदमी खींच के लाई जमीन के ऊपर, ये है पाप जननी, ये है इसकी गांठ, तो औरत का ये मकाम है उनकी नजदीक। और इस्लाम कह रहा है नहीं, औरत का कसूर नहीं, दोनों के दिल में उसने वसवसा डाला, वसवसा लहुमा दोनों के दिल में डाला, एक साथ दोनों को उसने शिकार बनाया। इसमें औरत की जिम्मेदारी डालना गलत है, ये इस्लाम है जिसके ऊपर ये इल्जाम है कि औरत के दर्जे को वो गिराता है, और वो ईसाई है जो कहते हैं कि औरत के दर्जे को हम उठाते हैं, वो तो उसको पैदाइशी गुनाहगार, और ये मानते हैं कि तमाम दुनिया में फसाद की जड़ वही है, और इस्लाम ये मानता है कि नहीं, औरत और मर्द दोनों को शैतान ने एक साथ गुनाह किया। लहुमा कितना औरत के मकाम को सेव कर रहा है कुरान करीम, तो बस फसल लहुमा, तो दोनों के दिल में ख्याल डाल दिया शैतान ने, लियुब दिया लहुमा मा बुरी अनहुमा मिन सवातिहिमा, क्यों डाला ये ख्याल, ताकि उनकी शर्मगाहें एक दूसरे के ऊपर खोल दे। लियुब दिया लहुमा मा बुरी अनहुमा मिन सवातिहिमा, ताकि उनकी शर्मगाहें एक दूसरे पर खोल दे। शैतान भी इस बात को जानता है कि इंसान को गुमराह करने का सबसे नाजुक रास्ता क्या है, वो भी जानता है, जिंस और सिंफी ख्वाहिशात, यह है वो रास्ता जहां से इंसान के तमद्दुन को मैला किया जा सकता है, गदला किया जा सकता है। फ्राइड साहब ने तो अब पहचाना है इसको, आकर रुड़का जिंस के ऊपर घूमता है सारा, और हमारे जदीद दौर के मुफक्किरीन कहते हैं कि तरक्की जब तक मुकम्मल ही नहीं होती जब तक औरत के कपड़े न उतार लें, औरत के कपड़े जब तक न उतरे तो गोया तरक्की नहीं है तमद्दुन की, तमद्दुन की तरक्की औरत के डांस से शुरू होती है, कपड़े उतारने से शुरू होती है, जब तक थोड़ा सा वो रेस्टोरेंटों में कल्बों के अंदर कपड़े उतार कर नाचे नहीं, तमद्दुन तरक्की याफ्ता नहीं है। और जहां बेचारी ने बुरका ओढ़ लिया अंधेरे में जागिरी, तब तहजीब जो है बिल्कुल कुरू ने उस्ता की यानी अंधेरे में जागिरी, औरत और पर्दा कर रही, औरत के कपड़े उतार फेंकना यही तरक्की की मेराज है इंसान की नजदीक, तो आज की नई बात नहीं है। शैतान तो इस राज को पहले दिन से जानता था कि जब तक सिंफी बेहयाई नहीं पैदा की जाएगी और जब तक इंसान की सिंफी ख्वाहिशात यानी इंसान को बेनकाब नहीं किया जाएगा और बेपर्दा नहीं किया जाएगा, तब तक इंसान गुनाह के रास्ते पर नहीं जाएगा। तो इंसान को शिकार करने के लिए शैतान ने जो पहला वार किया वो उसकी सिंफी जज्बे के ऊपर किया, बेनकाब कर दिया दोनों एक दूसरे के साथ, ताकि उनकी शर्मगाहें एक दूसरे पर खोल। अब कदीब मुफस्सिर में अजीब कहानी, आज मैं तफसीर देख रहा था, उसमें वो लिखते हैं, खास मुफस्सिर हैं हालांकि, मगर मुझे हैरत हुई, वो लिखते हैं कि जन्नत में आदम को शहवत नहीं थी, अब जब कपड़े उतरे तो शहवत हुई, उन्हें अपने आजा के बारे में मालूमात नहीं थी, कपड़े उतरे तो आजा के बारे में मालूमात हुई, जिससे मालूमात हुई। अरे भाई क्या क्या बचकानी बात है, जिस आदम को अल्लाह ताला ये कहना भी कह चुका है कि अल्लाह आदम अस्मा कुल्ला, कायनात के सारे राज हमने बता दिए उनको, उन्हें अपने बारे में पता नहीं कि हमारे अंदर क्या क्या है, कायनात के सारे राज मालूम है अल्लाह आदम अस्मा कुल्ला, यही उनकी अजमत का राज है, उन्हें यह पता नहीं कि हमारे अंदर कौन कौन से आजा है, ये उन्हें मालूम नहीं। वो तो भला करे खुदा शैतान का कि उसने जो है कपड़े उतरवाए, तो वो तवालुद तनासुल के सिलसिले आगे को बढ़ा, जो जो खुदा का जो मंसूबा था दुनिया में इंसान पैदा हो और खैर शर के ईमान का बरपा हो, ये तो अधूरा ही रह जाता अगर वो पेड़ न खाते और ये कपड़े न उतरते और ये एक दूसरे के आदत से वाकिफ न होते, तो ये पता चला कि अच्छा ये है ऐसे होगा, तो शैतान ने तो बहुत बड़ा काम कर दिखाया, कपड़े उतार के तो उसने बहुत बड़ा गया उस मार्ग के, खैर शर का जो स्टेज तैयार होना था उसके लिए सारा काम तो उसी ने किया, उन्हें तो रह जाता, उन्हें तो पता ही नहीं थी कि हमारे अंदर कौन कौन से आदा खुदा ने बनाए हैं, खुदा ने हर बात बताई थी पर इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं बताई थी, ठीक है बात कोई बात ना होगी, और उन्हें कोई और ख्वाहिश नहीं, कोई और भी ख्वाहिश नहीं थी, बस कपड़े पहने हुए थे जन्नत के, वो मुसलसल वही पहने हुए थे, और ये मालूम नहीं था कि मेरे अंदर कौन कौन से आदा है, मुझे किस मकसद के लिए जाना है, दुनिया में मैं किस मकसद के लिए आया हूँ, ये कुछ मालूम नहीं था उनको। हालांकि आगे की आयत आपको बताएंगी कि उनको हर बात मालूम थी, मैं अभी आपको बताऊंगा, इन्हीं आयतों में मौजूद है ये बात कि आदम अलैहिस्सलाम अच्छी तरह जानते थे, ये भी जानते थे कि मुझे जन्नत में हमेशा रहना नहीं है, वो ये भी जानते थे कि मैं गुनाह का मादा अपने अंदर रखता हूँ, वो ये भी जानते थे कि मेरी यहाँ पे आजमाइश है गुनाह और शर की, और मैं भटक सकता हूँ, शैतान मुझे बहका सकता है, हर बात को जानते थे, हर बात की गुवाही थी, और दुनिया में जाकर मुझे क्या अंजाम देना है, क्या मेरा फर्ज है, सब बात को जानते थे। ये आगे की आयत इसका साफ तौर से इशारा है, وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة الا ان تكونا ملكين او تكونا من الخالدين, और शैतान ने उनसे कहा तुम्हें तुम्हारे रब ने इस दरख्त से सिर्फ इसलिए रोका है कि कहीं तुम फरिश्ते न हो जाओ या तुम्हारी जिंदगी हमेशा वाली न हो जाए, इसलिए रोका है। शैतान खैर ख्वाह बन के आ रहा है इंसान के सामने, मैं तुम्हारी भलाई की बात कर रहा हूं, मैं तो ये चाहता हूं तुम्हारी जिंदगी हमेशा की हो जाए कि तुम फरिश्ते हो जाओ। ये शैतान का स्टाइल आपको मालूम हुआ, गुनाह को वह हमेशा खैर के लिबास में पेश करता है, गुनाह को हमेशा खूबसूरत फलसफों के रंग में पेश करता है,
शैतान खैरख्वाह बन के आता है। सारे बातिल नजरियात यही बताते हैं कि तुम्हारी कामयाबी जो है, इंसान की कामयाबी इसी नजरिए है, वो खैरख्वाह बन के आते हैं। शैतान कभी भी ये कह के गुमराह नहीं कर सकता है कि मैं तुम्हारा बदख्वाह हूं, कि इसमें तुम्हारी नाकामी है, क्योंकि इंसान फितरतन खैर पसंद है और वो भलाई चाहता है और इंसान बर्बादी नहीं चाहता है। तो इंसान को बहकाने का तरीका यही है कि उसके सामने बर्बादी का रास्ता पेश करो ये कहकर कि ये तुम्हारी भलाई का रास्ता है। ये है शैतान के स्टाइल। तो खैरख्वाह बन के आया इंसान के सामने कि मैं तुम्हारी बेहतरी चाहता हूं, मैं चाहता हूं कहीं तुम फरिश्ते न हो जाओ या कहीं तुम हमेशा रहने वाले न बन जाओ। क्या मालूम हुआ आपको इस बात कि आदम जानते हैं कि मैं फरिश्ता नहीं हूं, मैं उससे कमतर हूं। आदम ये समझ रहे हैं, जब भी तो लालच दे रहा है कि तुम्हें फरिश्ता बनाना चाहता हूं मैं, लालच में जब भी तो आ रहे हैं आदम अलैहिस्सलाम के फरिश्ते को आदम से बेहतर समझ रहे हैं, इंसान से बेहतर समझ रहे हैं। फिर वो कह रहा है कि कहीं तुम्हारी जिंदगी हमेशा की ना हो जाए, तो कह रहा है कि तुम्हें हमेशा की जिंदगी में देना चाहता हूं। तो आदम ये जानते हैं कि मैं जन्नत में हमेशा नहीं रहूंगा बल्कि मुझे नीचे उतरना है, फिर मुझे मरना है। और शैतान बता रहा है कि तुम्हें हमेशा की जिंदगी में देना चाहता हूं। फिर जब वो कहता है कि मैं तुम्हें फरिश्ता बनाना चाहता हूं, तो इसका साफ मतलब यह है कि आदम अपने आप को फरिश्ते से कमतर समझते हैं, इसलिए कि वो जानते हैं कि फरिश्ता गुनाह नहीं करता है और मैं गुनाह कर सकता हूं। इस बिना पर अपने आप को फरिश्ते से कमतर समझते हैं, वरना शैतान के बहकाने में आते ही नहीं। वो तो यूं कहते हैं मैं तो मस्जिद मलाइक हूँ, फरिश्तों ने मुझे सजदा किया है, तो मुझे क्या फरिश्ता बनने का लालच दे रहा है, और मैं तो जन्नत में हूँ, हमेशा जिंदगी मुझको हासिल है, तू क्या मुझे हमेशा की जिंदगी का लालच दे रहा है। लेकिन ये अल्फाज साफ बता रहे हैं, आदम पूरी बात जानते हैं कि क्या बात, कि गुनाह और खैर और शर की कश्मकश होना है, और ये बात भी होना है कि मुझे दुनिया में जाना है, हमेशा जन्नत में नहीं रहना है। और ये बात भी जानते हैं कि मैं गुनाह भी कर सकता हूं, मैं फरिश्ता नहीं हूं, और ये बात भी जानते हैं कि मेरी जिंदगी हमेशा की नहीं है। इन सब बातें वो जानते हैं आदम अलैहि सलाम, तो वो उनको बहका रहा है। अब आप ये सवाल कर सकते हैं कि आदम अलैहि सलाम इंसान अव्वल, खुदा के पैगंबर, क्यों बहकाने में आए, क्यों खुदा की नफरमानी उन्होंने की, शैतान के बहकाने में आए क्यों, जबकि अल्लाह ने आगाह कर चुका है, बता चुका है, हर बात को वार्निंग दे चुका है। तो इसको आप अच्छी तरह समझें, मना करने की किस्में होती हैं, बार दफा नहीं तहरीम जिसको कहते हैं, मना किया जाता है हराम करार देने के लिए कि ऐसा ना करो, बार दफा मना किया जाता है शफ़क़तन, शफ़क़तन मना किया जाता है, महज प्यार के लिए तुम्हें तकलीफ हो, सर्दी है आपसे कह रहे हैं मत जाइए, ये नहीं आपको तकलीफ हो इसलिए, और बार दफा हराम करने के लिए मना करते हैं। मसलन ट्रेन है, ट्रेन पर दो तरह की हिदायतें लिखी होती है, एक तो ये कि टिकट बगैर टिकट सफर ना करो, ये नहीं तहरीम है, यानी अगर आप बगैर टिकट सफर करेंगे तो ये जुर्म होगा कानून, और एक होता है प्लेटफार्म पर मत थूको, ये नहीं शक्कत है, यानी आप थूकेंगे तो आपको तकलीफ होगी, इसके ऊपर यानी जुर्म नहीं है, ये कानूनन ये जुर्म नहीं है, बगैर टिकट सफर करना जुर्म है, लेकिन मना दोनों चीजों से किया जा रहा है, उसको इस चीज को नहीं शफकत कहते हैं कि खुदा ने शफकतन मना किया है, शफकतन। आदम अलैहिस्सलाम यही समझे गालिबन कि ये जो अल्लाह ने मना किया है दरख्त के पास जाने से, ये शफकतन मना किया है, नहीं ये तहरीम नहीं है, हमारी कमजोरी का ख्याल करते हुए शफकतन मना किया है अल्लाह ताला ने, जैसे बच्चों को रोक देते हैं किसी चीज से, मिठाई मत खाओ या आइसक्रीम मत खाओ, ऐसे रोक देते हैं, ऐसे मना किया, इसलिए उनसे एक गलती हुई जिसको फासा आदम रब्बहु फगवा, और एक जगह वनसिया, भूल गए आदम अलैहिस्सलाम, भूल गए इस बात को, भूल गए इस बात को कि मैं तो मस्जिद मलाइक हूं, मुझे तो फरिश्तों ने सजदा किया है, फरिश्ते ये मुझे फरिश्ता बनने का लालच दे रहा है, ये बात ही क्या हुई, ये बिल्कुल भूल गए कि मैं तो अजीम तर हूं इससे, उन्हें सिर्फ ये याद रहा कि मैं गुनाह कर सकता हूं, फरिश्ता गुनाह नहीं करता, इसलिए फरिश्ता अजीम तर होता है, और उन्हें सिर्फ ये याद रहा कि अगर मैं हमेशा जिंदगी पालूंगा तो अल्लाह ताला यानी मैं इबादतगार बंदों में हो जाऊंगा, अल्लाह ताला मुझे नजरअंदाज कर देगा, इतनी सख्ती से उसने मना नहीं किया है, उसको ना ही शफकत पर महसूस किया। तो शैतान ने कहा कि अल्लाह तो सिर्फ ये चाहता है, मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि तुम फरिश्ते बन जाओ या हमेशा जिंदगी तुमको मिल जाए। वका समाहुमा, और कसम खाए चला गया, कसमाहुमा खाली अकसमाहु नहीं खाया, बल्कि कसमाहुमा कसम खाए चला गया, वही जो मैकियावेली का फलसफा है, झूठ बोले जाओ इतना बोलो कि वो सच लगने में, रिपीटिशन जो है बार बार एक बात कहा जाता है तो झूठ भी सच लगने लगता है, वही शैतान सिखा रहा है, एक झूठी बात को कहीं चला गया। कासम हुमा इन्नी लगुमा लमिन नासिहीन, और ये कहता रहा कि मैं तो तुम्हारा खैरख्वाह हूं, खैरख्वाह बदख्वाही खैरख्वाही के पर्दे में करता है शैतान, ये है शैतान का स्टाइल।
मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूं, नीलकुमा लग्न नाथहीन बदल्लाहुमा बिगुरूर। फिर इस तरह से वो दोनों को अपने ढप्पर ले आया, बहका लिया, फुसला लिया। फलम्मा ज़ाक़ा शजरता, जब उन्होंने वो दरख्त चख लिया, बदत लहुमा सवातुहुमा, उनकी शर्मगाहें, उनके सत्र एक दूसरे पर खुल गए, खुल गए। अभी तक तुम जन्नत में मेहमान थे, खुदा तुम्हारी हिफाजत कर रहा था, तुम अभी तक तुम्हें एक ट्रेनिंग पीरियड में रखा जा रहा था, तुम्हारी तरबियत होना थी, बस इसलिए अभी कुछ दिन तुम्हें जिम्मेदारियां डालने से पहले, जैसे किसी भी इंसान को थोड़े दिन रखते हैं दुल्हन को, यानी घर का कारोबार संभालने से पहले कुछ दिन आराम कराते हैं, वैसे तुम्हारे आराम के दिन थे ये। तुम्हारे लिबास का, तुम्हारे खाने पीने का इंतजाम हमारे जिम्मे था, लेकिन अब जब तुमने पहला स्टेप उठा लिया है और तुमने हमारी नाफरमानी कर ली है, अब तुम फील्ड में आ गए, मार गए, खैर शर में आ गए हो, अब तुम गुनाह कर कर अपने इख्तियार को इस्तेमाल कर चुके हो, लिहाजा इख्तियारात की दुनिया में अब तुम दाखिल हो गए हो, अब हमारी जिम्मेदारी खत्म होती है, अपने लिबास का इंतजाम खुद करो, अब हम तुम्हारा लिबास उतारेंगे, हमारी मेहमानी खत्म आज। तुमने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल किया है, तुमने अपने आदम होने का सबूत दिया है, जो मार के खैर शर बर्पा होना है उसमें पहला कदम तुमने उठा लिया है, हमारा लिबास वापस, हमारा खाना पीना वापस, अब सारा इंतजाम तुम खुद करो, इसलिए कि खैर शर के इस मार्के में कूदना और दुनिया के असबाब को हाथ में लेना, ये दोनों चीजें एक दूसरे से लाजिम मज़ूम है। साफ मतलब यही तो है, नेकी और दुनिया के सामान का इंतजाम एक साथ है। खिलाफत का मतलब यही है कि दुनिया के कंट्रोल अपने हाथ में संभालो और इसकी सारी चीजों को अल्लाह के बताए हुए ज़ाब्ते के मुताबिक इस्तेमाल करना सीखो। इसलिए अल्लाह ताला ने जो ही गुनाह हुआ वैसे ही दुनिया के चक्कर में निकाल दिए, अब तुम जाओ अपने लिबास खुद इंतजाम करो, अब दुनिया की चीजों को संभालो, असबाब वसाइल को अपने हाथ में लो, अपने कपड़े खुद पियो, अपनी गुज़ा का खुद इंतजाम करो, हमारी मेहमानी खत्म होती है। वरना कपड़े उतारने का क्या मतलब, गुनाह होते ही कपड़े उतारने का क्या मतलब, ये कि बस अब आप अपनी जिंदगी में आ गए, आप संभालें आप अपना पोर्टफोलियो, जाइए अपने कपड़े का इंतजाम खुद कीजिए और उस खिलाफत का मुस्तहिक खुद को साबित कीजिए जिस चैलेंज के साथ आपको दुनिया में भेजा जा रहा है। ये फर्स्ट राउंड था जिसमें आप हार गए, ये जन्नत में हुआ फर्स्ट राउंड जिसमें आप हार गए, सेकंड राउंड जाइए जमीन के ऊपर अंजाम दीजिए और अपने इस छिने हुए टाइटल को वापस देने की कोशिश की। ये अल्लाह ताला ने कपड़े उतार लिए, अल्लाह ताला ने फलम्मा ज़ाक़ा शजरा बदलता हुआ सवात हुआ, कपड़े उतर गए, जन्ना और वो दोनों लपेटने लगे, जबरदस्ती पत्ते उठा के लपेटने लगे, लपेटने लगे, तफीकान बदवासी की पूरी तस्वीर कुरान करीम खींच रहा है, पत्तों में गांडे देने लगे, यक्तिफान आलिमा, गांडे देने को पूछने को कहते हैं यक्तिफान आलिमा, पत्ते घबराहट में कुछ नहीं सूझा, जो हाथ लगा वही, जो भी सामने नजर आया वही जिसम पर लपेटने लगे। इसे क्या मालूम हुआ आपको, शर्म हया इंसान की बुनियादी फितरत में शामिल है, जैसे कि तौहीद उसकी फितरत में शामिल है। फ्राइड साहब कहते हैं शर्म तो दुनिया में आके पैदा होती है, शर्म दुनिया में आके पैदा होती है, फ्राइड का फलसफा ये है, हाथ दिखाने में हम किसी को नहीं शर्माते हैं क्योंकि बचपन से हाथ दिखाते रहे, इसको हमने छुपाया नहीं है, मुंह दिखाने में हम नहीं शर्माते हैं क्योंकि मुंह हम बचपन से सबको दिखाते रहते हैं इसलिए नहीं शर्माते हैं, जिन लड़कियों का मुंह छुपाया जाता है वो मुंह दिखाने में शर्माती हैं, ऐसे ही हम अपने जिंसी आजा को दिखाने में इसलिए शर्माते हैं कि इनको छुपाया जाता है बचपन से, और न छुपाया जाए तो हम न शर्माएं। तो शर्म हया फितरी जज्बा नहीं है, ये माहौल पैदा करता है, फ्राइड ये कहते हैं ये माहौल की गलत तरबियत पैदा करती है, लेकिन कुरान करीम बता रहा है कि शर्म हया इंसान की फितरत में शामिल है, इंसान की फितरत ही अगर मस्क न हो जाए तो जानवरों की तरह नंगा रहना उसको पसंद नहीं है, उगता जाता है, उग जाता है, जो कौमी बिरहनगी के रास्ते पे चल रही है दोबारा फिर शराफत का रास्ता अपनाना चाहती है, फिर शराफत अपनाना चाहती है, जो यानी तहजीब का नाम लोग दे रहे हैं बिरहनगी को आज, लेकिन ये बहुत जल्द उगता जाएंगे। इंसान दौरे वहशत में जब बिल्कुल था कुरून वस्ता में, उस वक्त भी नंगा घूमता था गैर मुतमद्दिन दौर में, और आज जबकि तहजीब के इर्तिका के दौर में है, कपड़े उतारने को एक बार फिर फख्र की मिराज समझ रहा है, फ्रेंच बात कहते हैं वो लोग नंगा नहाने को, बचपन में हमारे हौज मदरसे में आने कितने फ्रेंच बात लेते रहते हैं बच्चे, अब ये लोग बड़े होकर फ्रेंच बात कहते हैं कपड़े उतार देने को कलमों के अंदर, ये तमद्दुन का इर्तिका नहीं है, तो बैक टू द पवेलियन, एक बार फिर दौरे वहशत में जा रहे हैं, लेकिन ये इंसान की असल फितरत नहीं है, इंसान की फितरत में शर्म हया है, इंसान जानवरों से मुमताज रहना चाहता है, और इसका आगाज पहले लम्हे में हो गया था, बदहवासी में जब पत्ते लपेटना है, ये बता रहा है कि शर्म हया यही है, यही तो शर्म हया है जो इंसान को गुनाह से रोकती है
और जो इंसान को खैर पर आमादा करती है, जो दूसरे का खून करने से रोकती है, दूसरे का हक मारने से रोकती है, यही वो फितरी बहादुरी बचाव किरदार है जो खुदा ने रखा है। यही तो गुनाह से रोकता है। और शैतान इस बात को जानता था कि अगर गुनाहगार बना रहा है इंसान को तो इस महाफिज को हटाना पड़ेगा। इसलिए तो सबसे पहले शर्त मुहैया की उस पर हमला किया उसने, और इसलिए तो सबसे पहले उसने वो रास्ता अपनाया जिनके कपड़े उधर जाए और ये एक दूसरे सामने बेनकाब हो जाए। उनकी जो सिर्फी नजाकत थी उसको सबसे पहले हमला बनाया उसने कि इसी रास्ते से मैं इनको गुनाह में खींच के ला सकता हूं। तो मालूम हुआ कि जो चीज इंसान को गुनाह से रोकती है वह है शर्म, और शर्म जब खत्म हो जाती है तो इंसान कुछ भी कर सकता है। जिसको हुजूर ने इशारा फरमाया कि इज़ा लम तस्तहि फ़स्ना मा शित, जब तुम्हारे अंदर से शर्म निकल जाए तो तुम कुछ भी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो बुनियादी चीज यह है कि अल्लाह ताला ने हमारी फितरत में शर्म डाल दी है शैतान का मुकाबला करने के लिए। तो उसकी गुनाह की जो गुनाह वो हमसे कराना चाहता है, तो हमें गुनाह से रोकने के लिए जो अल्लाह ने अंदर एक चौकीदार रखा है उसका नाम है शर्म। शैतान ने सबसे पहले उसी पर हमला किया था, और वही यहां भी हमारा महाफिज है। वो पहले दिन से हमारे अंदर मौजूद है, और इसलिए आदम ने पहले ही मरहले में बेलिबास होते ही पत्ते चिपकाना शुरू कर दिया। वो तफीकान अलीमा में बराती जन्ना वनादा हुमा रब्बुहुमा, और उनके रब ने उनको पुकारा अलम अनहकुमा अनिलकुमा शजरा, क्या मैंने तुम दोनों को इस दरख्त से रोका नहीं था। वाकुल लकुमा, तुम दोनों से मैंने कहा नहीं था, मर्द और दोनों से तुमसे, इन्ना शैतान लकुमा अदुव्वुन मुबीन, के शैतान तुम दोनों का खुला हुआ दुश्मन है। तुमको मैंने वार्निंग नहीं दे दी थी इस बात की। काला रब्बना ज़लमना अनफुसना, वो दोनों पुकार उठे, दोनों पुकार उठे, आदम नहीं खाली हव्वा भी, औरत भी पुकार उठी मर्द के साथ साथ, ऐ हमारे परवरदिगार यकीनन हमने अपने ऊपर ज़ुल्म किया है। यह है इंसान की अज़मत। इंसान ने पहले मरहले में शैतान को चित कर दिया और साबित कर दिया कि मैं तुझसे बढ़कर हूं। तेरा रास्ता चैलेंज का रास्ता है, गुरूर का रास्ता है, तकब्बुर का रास्ता है, और मेरा रास्ता सर झुकाने का और खाकसारी का रास्ता है। मैं गुनाह करता हूं तो माफी मांगता हूं, मैं गुनाह करता हूं तो चैलेंज नहीं देता हूं, खुदा के सामने तौबा के लिए हाथ फैला देता हूं। यह है मेरी अज़मत। इंसान को शैतान ने जिस दाव से चित किया था, अल्लाह ताला ने वापसी के लिए शैतान को अपना इंतलाफी करने के लिए उसको एक चीज दी है जिसको तौबा कहते हैं। वो अपनी इंतलाफी कर लेता है, खोए मकाम को वापस ले लेता है। यार शैतान तकब्बुर और तिरज का रास्ता अपनाता है, गुरूर का रास्ता अपनाता है शैतान। उसने खुदा के मुकाबले में, उसने अपना मुकाबला इंसान से भी नहीं माना, खुदा से माना, और खुदा को चिरज दिया उसने, तकब्बुर किया उसने, सर उठाकर बात की उसने। और इंसान से गुनाह हुआ तो गुनाह उसने किया जरूर, लेकिन खैर समझ के किया। इंसान पस्ती में गिरता है, पस्ती समझ के नहीं गिरता है, बुलंदी समझ के गिरता है। इंसान गुनाह करता है, गुनाह समझ के नहीं करता है, खैर समझ के करता है। और गुनाह हो जाए और उसको एहसास हो जाए कि ये गुनाह है, तो वो अपने रब के आगे झुक जाता है, निजामत के आंसू बहा लेता है। ये बात शैतान को नसीब नहीं। एतराफ हक है इंसान में, खाकसारी है इंसान में, गुनाह का एहसास है इंसान में, शैतान में नहीं है। तो मालूम हुआ कि ये रवैया दोनों आपको बताता है कि कौन सा रवैया दुनिया में शैतान का है और कौन सा इंसान का है। हक अगर आपके सामने आए और वो आपकी ख्वाहिशात से टकराता हो और आपके गुरूर नफ्स से टकराता हो, जैसे शैतान के गुरूर से टकराया कि मैं तो आग से पैदा हुआ हूं, ये तो मट्टी से पैदा हुआ है, हक शैतान के गुरूर से टकरा गया। तो हक अगर आपके गुरूर से टकराता है और आपके मफादात से टकराता है, और उसके मुकाबले में आप चैलेंज का रास्ता अपनाते हैं, गुरूर का रास्ता अपनाते हैं, मुकाबले का रास्ता अपनाते हैं, तो ये शैतान का रवैया है। और उसके मुकाबले में आप सर झुकाने का रास्ता अपनाते हैं, और लफ्ज़िश अगर आपसे हो जाए तो आप खुदा के आगे माफी और तौबा का रास्ता अपनाते हैं, तो ये इंसान का रास्ता है। ये दोनों रास्ते हैं जो, और वही अल्लाह ताला मुशरिकीन मक्का को समझा रहा है हकीकत में। शुरू में आया था कि तुमने कुरान करीम का और हुदूद अल्लाह से इनकार किया है, सिर्फ इसलिए इनकार किया है कि तुम गुरूर में मुब्तला हो गए, तुम्हें अपनी ताकत पर नाज है, अपनी जमीयत पर नाज है। अल्लाह ताला समझा रहा है हक के इस मुकाबले में तुमने जो रवैया अपनाया है वो दरहकीकत इस पूरी कहानी की रोशनी में शैतान का रवैया है, न कि इंसान का रवैया। इंसान का रवैया था आपके सामने झुक जाने का, उसको तस्लीम करने का रवैया है। काला रब्बना ज़लमना अनफुसना, दोनों पुकार उठे यकीनन है परवरदिगार तुमने हमारे पर ज़ुल्म किया है, हमने अपनी जान पर ज़ुल्म किया है। रब्बना ज़लमना, हमने यकीनन ज़ुल्म हमसे गलती हुई, हमें माफ कर, हम भटक गए थे, हमें शैतान ने बहका लिया था, खूबसूरत अल्फाज बोल करके हमें आंखें चकाचौंध कर दी हमारी, कमजोर हैं हम। वइल्लम तग़फ़िर लना वतरहमना, तू अगर बख्शे नहीं और तू मेहरबानी न करे अगर, लनकूनन मिनल ख़ासिरीन, तो हम कहाँ जाएंगे, हम तो घाटे में पड़ जाएंगे। इंसान ने जो है अपनी बात की पच नहीं की, अपनी गलती को सही करने की कोशिश नहीं की, उसके लिए दलाइल नहीं तराशे, अल्फाज में छुपाने की कोशिश नहीं की, ऐसा नहीं किया, गलती को मान लिया और तस्लीम कर लिया। यही इंसान की अज़मत है।
यही उसकी बड़ाई है जिसके मुकाबले में अल्लाह ने शैतान के मुकाबले में इंसान को मस्जिद मलाई को खलीफा बनाया वैलम तकलना रहमना लनकुनम الخاسرین قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو अल्लाह ने फरमाया उतर जा टाइम खत्म तुम्हारा टाइम खत्म तुम्हारा एहबितु नीचे उतरो क्योंकि मेरा मंसूबा था तुम्हें तो उतरना ही है नहीं ये तो ट्रेनिंग पीरियड था मैं तुम्हें बताना चाहता था शैतान तुम्हें कैसे कैसे पचाएगा कैसे कैसे गुमराह करेगा खूबसूरत वादे करेगा कसमें खाएगा जिस चीज से मैं रोकूंगा उसी में तुम्हारी कामयाबी के राज दिखाएगा तुम्हें ये तो एक शैतान का स्टाइल है तरीका है ये मैं तुम्हें समझाना चाहता था बात खत्म हुई यही भी तू अब उतर जा टाइम खत्म हुआ तुम्हारा यही भी तू बाजुम लिबाद न दू एक दूसरे के दुश्मन बन के उतर जाओ ये तो अब एक स्टाइल जमीन में होना है ये रजमगाह खैर शर है हक व बातिल की लड़ाई दुनिया में होना है तुम एक दूसरे के दुश्मन हो तुमने शैतान से उसका मकाम छीना है शैतान ने तुमसे तुम्हारी जन्नत छीनी है तुम दोबारा उस बैल्ट को वापस लेना चाहते हो और शैतान अपनी खुदी को साबित करना चाहता है दोनों जज्बे दुश्मनी से सशार हैं एक दूसरे से अब मार गए खैरशर दुनिया में पूरी ताकत के साथ बर्पा होगा क्योंकि कोई भी न्यूट्रल नहीं है हर एक के सामने अपनी अपनी डिफेंस है हर एक के सामने अपने टाइटल का बचाव है इंसान खिलाफत का टाइटल बचाना चाहता है शैतान अपने दावे को साबित करना चाहता है इसलिए अब इस ड्यूल को होने दो दुनिया में इस जंग हक़ व बातिल को होने दो और जमीन पर एक दूसरे के दुश्मन बनकर उतर जाओ वलकुम फिल अर्ज़ मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन कुछ दिन तुम्हें जमीन में रहना है कुछ दिन वहां से फायदा उठाना है قال فيها تحيون फिर अल्लाह ने कहा उसी से तुम्हें वहीं तुम्हें मरना वहीं तुम्हें जीना है और فيها تموتون वहीं तुम्हें मरना है वहीं तुम्हारा जीना मरना है जमीन में अब ومنها تخرجون और उसी से तुम दोबारा उठाए जाओ और उस आखिरी दिन चूंकि शैतान ने आखिरी दिन तक की मोहलत मांग ली है इला यौम यबअसून तक की मोहलत मांगी है कि जब इंसान दोबारा उठाए जाएंगे वरना इंसान मरने के बाद खत्म हो जाता है उसके ऊपर जिम्मेदारियां खत्म हो जाती हैं शैतान का भी जितना भी वसवसे का सलाहियत है वो भी खत्म हो जाती है इंसान के मरने के बाद लेकिन इंसान ने चूंकि यौम वसूम तक की मुहलत शैतान ने चूंकि मांगी है इसलिए अब ये फैसला कि तुम अजीम हो गए शैतान अजीम है आखिरी फैसला ये फाइनल ये उस दिन सुनाया जाएगा जिससे अब तुम दोबारा उठाए जाओ उस वक्त तक लिए तुम्हें जमीन में भेजा जा रहा है ये पूरा आपको बता दिया आप क्यों दुनिया में आए हैं कैसे कैसे शैतान आपके ऊपर छापा मारेगा कैसे कैसे आपको गुमराह करेगा और किस तरह से आंखें खोलकर आपको दुनिया में जीना है इंसान का मकाम इंसान इस दुनिया में किस तरह अपने टाइटल का दिफा कर रहा है इसको पूरे को अल्लाह तआला ने एक आपके सामने रख दिया है इसकी रोशनी में अपने रवैये को तय कर सकते हैं इसके बारे में कोई सवाल सवाल आपने आखिर में फरमाया कि क्या मरने के बाद भी शैतान अपना काम जारी करेगा या जारी रखेगा यानी कि जिस इंसान ने इंतकाल हुआ था कब्र में पहुंच जाता है क्या वो सब फैसला जो हमें वसूल में सुनाया जाएगा इंसान को जब तक मुगल्लफ है खैर शर का उसी वक्त तक शैतान को सलाहियत हासिल है और मरने के बाद चूंकि इंसान मुगल्लफ नहीं रहता है इसलिए शैतान का खत्म हो जाती है आंख बंद होती है शैतान कहां से गुमराह करेगा खत्म हुआ आप कैसे गुमराह दज्जाल ज़हूर के वक्त में कब्र में लोगों को اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم